मुझे वो पसंद है वैसे ही जैसी वो है। कोई मिलावट नहीं चाहिए मुझे उसमें। वो कैमरे से प्यार करती रहे, तस्वीरें बटोरती रहे, दुनिया घूमती रहे और मुझे डांटती रहे, चाय पीती रहे और मुस्कुराती रहे। मैं तो बस उसे देखते रहना चाहता हूँ, वैसे ही जैसी वो है।